रेडियल इंजन, जिसे विश्व युद्ध 2 में फाइटर जेट्स में इस्तेमाल किया जाता था, जो आज गिने चुने छोटे एयरक्राफ्ट में ही दिखाई देता है। इस इंजन में कई सारे सिलेंडर 360 डिग्री पर होते हुए एक कॉमन क्रैंकशाफ्ट से जुड़े होते हैं। ये इंजन बहुत ही ज्यादा आवाज और हीट उत्पन्न करता है, और इस इंजन का मैकेनिज्म कॉम्प्लेक्स होने के कारण इन्हें लिक्विड कूल नहीं किया जा सकता, जिसके कारण ये एयर कूल्ड होते हैं। ये इंजन बहुत ही ज्यादा ईंधन का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इतनी सारी कमियां होने के बावजूद इन्हें इस्तेमाल क्यों किया जाता था? दरअसल इसे इस्तेमाल करने का कारण था इनके द्वारा उत्पन्न की गई ताकत, क्योंकि उस समय ऐसा कोई इंजन ही नहीं था जो इसके बराबर ताकत दे सके। लेकिन आज के समय इनकी जगह टर्बो प्रोप इंजन ने ले लिया है। तो बताओ, रेडियल इंजन की खोज कब हुई थी?